हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है सोनू द किचन में। आज हम बनाने जा रहे हैं वेजिटेबल कटलेट्स। वेजिटेबल कटलेट्स बनाने के लिए हमें चाहिए 3 से 4 बॉइल्ड आलू, कटा हुआ हरा धनिया, कटी हुई हरी मिर्च, मैश्ड मटर, सौंफ, नमक और ब्रेड और ग्रेटेड गाजर। कटलेट बनाने के लिए हमें सबसे पहले 6 से 7 पीसेस ब्रेड के मिक्सर में ग्राइंड करने हैं, यानी ब्रेड का चूरा बनाना है। ये हमारा ब्रेड का चूरा बन चुका है। अब हम आलू को मैश करेंगे और ये ब्रेड के चूरे को आलू में मिक्स करेंगे। ये मैं आलू को मैश कर रही हूँ और इसमें ब्रेड के चूरे को ऐड करूंगी। मैंने मैश्ड आलू और ब्रेड के चूरे को मिक्स कर दिया है। हमें हमेशा ब्रेड के चूरे की क्वांटिटी आलू से ज़्यादा रखनी है ताकि हमारा कटलेट टूटे ना। अब मैं इसमें बाकी सारी चीज़ें ऐड करूंगी, जैसे कि गाजर। इसे गाजर को डालने से ये कलरफुल लगता है। धनिया, हरी मिर्च, मटर को हमें थोड़ा मैश करना है मिक्सी में, ताकि वो कटलेट जब हमारा बन रहा हो तो वो फूटे ना। सौंफ आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। 1 से आधा चम्मच टीस्पून नमक। अब हम इन सबको मिक्स करेंगे। ये हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है। अब हमें इन्हें कटलेट्स की शेप देनी है और साथ में मैंने ऑयल को पैन में गर्म होने रख दिया है। हमें कटलेट को अपने हिसाब से शेप देना है। देखिए, मैं अपने हिसाब से इसको हार्ट का शेप दे रही हूँ, इस तरीके से मैंने अपने कटलेट को हार्ट का शेप दे दिया है। ये देखिए, मैंने कटलेट्स को शेप दे दी है। मैंने हार्ट शेप, ओवल शेप, स्माइली शेप दिया है। आप अपनी चॉइस का कोई भी शेप दे सकते हैं। ये हमारा तेल बिल्कुल गर्म हो चुका है। हमेशा एक बात का ध्यान रखें, जब आप अपना कटलेट तेल में डाल रहे हो तो गैस का फ्लेम हमेशा हाई होना चाहिए ताकि हमारा कटलेट टूटे ना। अब हम कटलेट्स को फ्राई करेंगे। हमारे कटलेट्स फ्राई हो रहे हैं। हमें जल्दी से कटलेट्स को पलटना नहीं है ताकि हमारे कटलेट्स टूटे ना। ये देखिए, हमारे कटलेट्स की गोल्डन शेप आ गई है, अच्छी तरीके से बन चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये मेरे यम्मी हार्ट शेप वेजिटेबल कटलेट्स बनके तैयार हो गए हैं। आप इसे चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत इजीली है बनाने में। आप इसे चटनी और सॉस के साथ सर्व कर सकते हो। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।